हेलो दोस्तों, मेरा नाम है शदीद और मैं कतर के अंदर रहता हूँ और मैं कतर के अंदर मोबाइल रिपेयर करता हूँ। मुझे यहाँ आए 3 महीने हो गए हैं और मैं 3 महीने से कतर के अंदर मोबाइल का काम करता हूँ अपना। तो चलिए आज मैं अपनी शॉप भी आपको दिखाता हूँ जिसके अंदर मैं काम करता हूँ, ठीक है। कतर के अंदर गर्मी बहुत पड़ती है इसलिए थोड़ा धूप सा बहुत ज़्यादा होती है। ये पूरा कतर का मोबाइल मार्केट है पूरा, जिसको अलवतन सेंटर बोलते हैं। मैं अपनी शॉप दिखाता हूँ अपने को। ये मेरा काउंटर है, इसमें